नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मनोहर नामदेव और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं खांसी के बारे में। खांसी दोस्तों दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी होती है और दूसरी बलगम वाली होती है। तो दोस्तों आज इस दोनों खांसी के बारे में आज बात करते हैं। ये कैसे होती हैं, इनके क्या लक्षण हैं और इनके क्या उपाय है ठीक करने के। और साथ में मैं आपको बताऊंगा होम्योपैथिक मेडिसिन, जिससे खांसी बहुत ही जल्दी से ठीक होगी और जल्दी आराम मिलेगा। दोस्तों, खांसी किसी को भी हो सकती है, छोटे को, बड़े को, बुजुर्ग को, किसी को भी हो सकती है। तो खांसी दो तरह की होती है दोस्तों, एक सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली। सूखी खांसी में दोस्तों क्या होता है, खांसते खांसते बलगम तो बिल्कुल ही कम निकलता है, ना के बराबर। पर खांसी इतनी तेज होती है कि मरीज के पसलियों में दर्द होने लग जाता है, छाती में दर्द होने लग जाता है, कई बार सिर में दर्द होने लग जाता है। सूखी खांसी दोस्तों कभी भी आ जाती है, दिन में भी आ सकती है, रात में भी हो जाती है। बलगम वाली खांसी में क्या होता है दोस्तों, जैसे ही मरीज खांसता है तो बलगम बाहर आता है और इसके साथ में मरीज को सांस फूलने की भी तकलीफ होती है, छाती में गड़गड़ाहट की आवाज आती है और जैसे ही खांसी करेगा बलगम बाहर है। कई बार दोस्तों मरीज को खांसी के साथ गला भी खराब होता है, जिससे उसको लगता है अभी मेरी छाती जकड़ गई है, ऐसे छाती में भारीपन महसूस होता है और सांस लेने में भी तकलीफ होती है। अब हम बात करते हैं खांसी किस कारण से होती है। तो दोस्तों खांसी का पहला कारण है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन किसी भी प्रकार की इन्फेक्शन से दोस्तों खांसी हो जाती है। ये इन्फेक्शन दोस्तों बैक्टीरिया, वायरस या कुछ भी हो सकता है। दूसरा कारण है दोस्तों एलर्जी। अगर किसी मरीज को किसी चीज से एलर्जी है, जैसे होम डस्ट, धूल, मिट्टी या बारीक डस्ट की वजह से अगर खांसी हो जाती है तो वो भी एक कारण है दोस्तों खांसी का। तीसरा खांसी का कारण है स्मोकिंग। अगर कोई बीड़ी सिगरेट पीता है दोस्तों तो उसको भी खांसी की समस्या होती है, उसको थोड़ी थोड़ी खांसी होती रहेगी, उसकी खांसी कभी ठीक नहीं होगी। कभी कभार दोस्तों सर्द गर्म हो जाती है, उससे भी गला खराब हो जाता है और बाद में खांसी की समस्या हो जाती है। कई बार दोस्तों अगर किसी को खांसी नहीं है और बिल्कुल वो स्वस्थ है, अगर वो खांसी वाले पेशेंट के साथ बैठा है और उसने खांसते खांसते जैसे अपने मुंह को नहीं ढका है, तो वो बैक्टीरिया, वायरस हवा के कांटेक्ट में आके और दूसरे वाले मरीज के फेफड़ों में जाएंगे सांस के थ्रू और उसको भी खांसी हो जाएगी। तो दोस्तों हमेशा ये ध्यान रखना, जब किसी को खांसी होती है तो खांसते समय मुंह पे कपड़ा या रुमाल ढक के उसके बाद ही खांसी करे, ताकि दूसरों को खांसी ना हो। अब हम बात करते हैं खांसी के बचाव और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन। दोस्तों खांसी के बचाव, जैसे मैंने जो कारण बताए हैं, खांसी किस किस के कारण से होती है, बस उसी कारण को ध्यान में रखकर अपन खांसी से बचाव कर सकते हैं। जैसे किसी चीज से एलर्जी है तो उस एलर्जी से हम बचाव करके खांसी नहीं होगी, और सिगरेट या स्मोकिंग या उसके धुएं से होती है तो उससे अपन बच सकते हैं ताकि हमें खांसी नहीं होगी। और किसी चीज से इन्फेक्शन होता है तो अपन इन्फेक्शन वाली एरिया पे अपन नहीं जाएंगे, ध्यान रखेंगे ताकि खांसी ना हो। हमेशा दोस्तों भीड़ भाड़ वाली जगह पे मुंह पे रुमाल या मास्क लगाना चाहिए ताकि इन्फेक्शन की वजह से खांसी ना हो। दोस्तों अब हम बात करते हैं खांसी की होम्योपैथिक कौन कौन सी मेडिसिन है जिससे खांसी ठीक हो सकती है। दोस्तों पहले अपन बात करेंगे सूखी खांसी में। सूखी खांसी में दोस्तों एलन कंपनी की डी कफ ड्रॉप आती है। ये दोस्तों डी कफ ड्रॉप बहुत ही अच्छा कारगर होती है सूखी खांसी में। कुछ सूखी खांसी में बहुत ही जल्दी इफेक्ट करती है और बहुत ही जल्द ठीक होती है खांसी। दोस्तों डी कफ ड्रॉप होती है जो खांसी को ठीक करती है। साथ में अगर छाती में भारीपन है या सांस लेने में तकलीफ हो रही है या थोड़ा बलगम जमा हुआ है तो उसको ठीक करती है। अगर खांसी से सांस फूलता हो तो उसको भी ठीक करती है। दोस्तों डी कफ मेडिसिन आपको आधे कप गुनगुने पानी में 15-15 ड्रॉप दिन में 3 बार या 4 बार लेनी है दोस्तों ये गुनगुने पानी में बहुत ही अच्छा असर करती है और खांसी बहुत ही जल्दी ठीक होती है। दोस्तों ये डी कफ ड्रॉप 30 ml की आती है और 30 ml में आपको बहुत ही जल्दी खांसी ठीक हो जाएगी। वैसे दोस्तों खांसी में होम्योपैथी में बहुत सारी दवाई आती है। कुछ मेडिसिन होती है दोस्तों जो बहुत ही अच्छा काम करती है खांसी में। जैसे डी कफ का जो कॉम्पोजिशन है वो बहुत ही बढ़िया कॉम्पोजिशन है, जिसमें ड्राई कफ में बहुत ही अच्छा काम करती है। अब हम बात करते हैं बलगम वाली खांसी में। दोस्तों बलगम वाली खांसी में आप जस्टिशिया कफ सिरप आती है। ये दोस्तों बहुत ही अच्छा कारगर है
बलगम वाली खांसी में इससे सारा बलगम बाहर आ जाएगा। और अगर कोई बीड़ी सिगरेट या स्मोकिंग की वजह से खांसी होती है तो उसको भी बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। जैसे छाती में गड़गड़ाहट की आवाज आती हो, छाती में भारापन महसूस होता हो, खांसते खांसते जैसे पसलियों में और छाती में दर्द होने लग जाता है, कई बार सांस फूलने लगती है, तो इसमें बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों जस्टिसिया कफ सिरप को आप 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हो दोस्तों। ज्यादा खांसी हो तो 3 से 4 बार ले सकते हो दोस्तों। इससे आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक होगी। दोस्तों आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और खांसी के बारे में आपको कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट कीजिए ताकि मैं उसका जवाब दे सकूं। और अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को जरूर दबाइए। आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है दोस्तों, धन्यवाद।